किस माँ को अच्छा लगता है कि उसकी लाडली की गेंद उधम न मचाए, उसकी कारें चुपचाप पड़ी रहें, किताबें उसका इंतजार करती रहें। भला किस माँ को अच्छा लगता है कि उसके घर की जान सर्दी वाली खांसी से बेजान हो जाए। इसीलिए डी कोल्ड सिरप सर्दी वाली खांसी पर असर करे, लौटाए चैन की सांस, आपकी भी। डी कोल्ड सिरप। किस माँ को अच्छा लगता है कि उसके लाडले की किताबें इंतजार करती रहें। किस माँ को अच्छा लगता है कि उसके घर की जान सर्दी वाली खांसी से बेजान हो जाए। इसीलिए डी कोल्ड सिरप सर्दी वाली खांसी पर असर करे, लौटाए चैन की सांस, आपकी भी। डी कोल्ड सिरप। किस माँ को अच्छा लगता है कि उसके लाडले की कारें चुपचाप पड़ी रहें। किस माँ को अच्छा लगता है कि उसके घर की जान सर्दी वाली खांसी से बेजान हो जाए। इसीलिए डी कोल्ड सिरप सर्दी वाली खांसी पर असर करे, लौटाए चैन की सांस, आपकी भी। डी कोल्ड सिरप। डी कोल्ड सिरप सर्दी वाली खांसी पर असर करे, लौटाए चैन की सांस, आपकी भी। डी कोल्ड सिरप। डी कोल्ड सिरप सर्दी वाली खांसी पर असर करे, लौटाए चैन की सांस, आपकी भी।